Our next part is nothing but the PTLC, high performance thin layer chromatography. It is a type of thin layer chromatography. Thin layer to chromatography का वही type होता है HPTLC. High performance thin layer chromatography or this also known as a high pressure. This P is for pressure, performance and price. So P for three words. High, H for high, then P for performance, P for pressure, P for price. मतलब इसमें प्रेशर भी ज्यादा होगा, परफॉर्मेंस उसका ज्यादा होगा, उसका कॉस्ट भी क्या होगा, ज्यादा होगा. सो हाई प्रेशर, हाई परफॉर्मेंस और हाई प्राइस टीएलसी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी. सो हाई परफॉर्मेंस थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी इट इज अ फुल्ली ऑटोमेटिक इंस्ट्रूमेंट. हाउ यू अप्लाई द स्पॉट ऑन टीएलसी बाय यूजिंग कैपिलरी. जैसे आप सॉलेंट मिक्सचर होता है वो लेते हो कैपिलरी में, फिर स्पॉट देते हो. सो इंस्टेड ऑफ गिविंग स्पॉट बाय मैन्युअली बाय यूजिंग कैपिलरी. So here we are using automatic machines or automatic or Thal. It is known as Thal's applicator. Applicator होता है यहाँ पे, एक छोटा सा syringe होता है, उसमें आपको sample लगाना है और that syringe will give specific spot of particular amount. For example, 5 microliter, 10 microliter. By manually you cannot measure the volume of spot. Okay? So, but by using this automatic machine you can apply the desired quantity spot. You can apply 5 microliter, 10 microliter, likewise that. So high performance thin layer chromatography, it is a fully automatic instrumental method of analysis based upon the principle of TLC. So isme component honge. So there are different components like sample applicators that is used to apply the definite amount of spot or bands in a picogram range, microgram, nanogram, picogram range. So automatic, then after that automatic developing chambers. तो यहाँ पे क्या है कि नॉर्मल टीएलसी में आप क्या करते हो, चेंबर लेते हो, उसमें सॉल्वेंट लगाते हो, सॉल्वेंट सिस्टम डालते हो, फिर उसको डेवलप सैचुरेशन होने देते हो. बाद में जो टीएलसी प्लेट है आपका वो क्या करते हो, बाद में आप इसमें डालते हो, रन होने देते हो बाय यूजिंग कैपिलरी रिएक्शन. नाउ इन केस ऑफ एचपीटीएलसी, सो ऑटोमेटिक डेवलपमेंट चेंबर्स आते हैं, तो आपको कितने लेंथ तक डेवलप होने देना है, कितने लेंथ तक सॉल्वेंट फ्रंट मूव होने देना है, यू कैन प्रोग्राम. So you can develop that TLC plate 10 cm, 15 cm, 12 cm, whatever you want. Likewise that automatic development chambers are there in HP TLC. After that, scanners are there or densitometer. Densitometer, iske upar question aa chuka hai GPAT mein, densitometer. So whatever, this is same process hota hai. Ye aap kya karte ho, aap jaise sample ka spot apply kiya hai iske upar. Uske baad mein kya karte ho, sample spot apply karte ho, apne mobile phase bana ke rakha hota hai, saturation ke liye chamber mein. बाद में इसको रन करते हुए बाद में स्पॉट आपको आ जाते हैं. अगर विजुअली इट्स ओके, देन अगर नहीं है तो आप आयोडीन चेंबर में रखते हो या फिर फ्लोरोसेंस मतलब यूवी चेंबर के नीचे रखते हो या फिर स्प्रेइंग रिएजेंट यूज करते हो. ये सब आप मैन्युअली कर रहे हो, यहाँ पे क्या है सब ऑटोमेटेड. सैंपल कौन अप्लाई करेगा, आप कैपिलरीज अप्लाई नहीं करेंगे, वहाँ पे सैंपल कैसे अप्लाई होगा, सैंपल एप्लीकेटर माइक्रोग्राम पिकोग्राम अमाउंट में स्पॉट या बैंड. जैसे ये होगा स्पॉट, ये होगा बैंड, स्पॉट ये होगा स्पॉट. स्पॉट जो होता है सर्कुलर होता है, बैंड क्या होता है, बैंडेज होता है. यू कैन अप्लाई स्पॉट और बैंड बाय यूजिंग एप्लीकेटर. देन ऑटोमेटिक डेवलपमेंट चैम्बर कितना डेवलपमेंट होने देना है, 10 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, यू कैन डिसाइड. आफ्टर दैट विजुअलाइजेशन और डिटेक्शन, डिटेक्शन बाय यूजिंग स्कैनर और बाय नोन एज अ डेंसिटोमीटर. डेंसिटोमीटर, डेंसिटोमीटर मतलब क्या, कितना डेंसिटी, कलर डेंसिटी. सो उसमें क्या होता है, यूवी लाइट यूज करते हैं एंड यूवी लाइट that is UV light is used density light density absorbed, that is measured using densitometer. So remember densitometer is used in the HPTLC. Question iske upar GPAT mein aa chuka hai. For the detection of your spot, densitometer is used in the HPTLC. HPTLC, high performance thin layer chromatography, HPTLC. As compared to conventional TLC, the HPTLC can provide 4030 theoretical plates at a distance of 3 cm. जो आपका नॉर्मल प्लेट होता है उसमें थ्योरेटिकल प्लेट्स क्या आता है, कम आता है, क्योंकि वो प्रिपरेशन मेथड. एज कम्पेयर टू कन्वेंशनल टीएलसी, दिस एचपीटीएलसी कैन प्रोवाइड मोर थ्योरेटिकल प्लेट्स. मींस व्हाट विल हैपन, मोर थ्योरेटिकल प्लेट्स मींस मोर सेपरेशन, मोर इफिशियंसी, मोर रिजोल्यूशन. सो दैट इज द एचपीटीएलसी. विल सी द इंस्ट्रूमेंट ऑफ एचपीटीएलसी नाउ. इसे होता है, यू कैन सी एचपीटीएलसी इंस्ट्रूमेंट के ये पार्ट्स होते हैं. सो एक्चुअली दिस पार्ट्स ओनली थ्री पार्ट्स आने दे. ये एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा सा ये पूरा इसमें क्या है मतलब पार्ट में दिखाया है. सो पहले होता है आपका ये एप्लीकेटर, दिस इज नोन एज सैंपल एप्लीकेटर.
सो दिस इज नोन एज सिरिंज। यहाँ पे सिरिंज होता है, इसमें आपको क्या करना है, और ये सिरिंज और ये पंप होता है। सो दिस इज नोन एज एप्लीकेटर और सिरिंज और पंप। सो इन दैट सिरिंज यू हैव टू प्लेस द सॉल्वेंट, बट वट एवर सैंपल इज दिस, सॉरी सैंपल सैंपल इज प्लेस्ड इन दिस सिरिंज। ओके, आफ्टर दैट यहाँ पे क्या रहेगा आपका, टीएलसी प्लेट। सो यू हैव टू प्लेस टीएलसी प्लेट ओवर हियर। यू कैन कमांड फ्रॉम हियर ऑल्सो और यू कैन कमांड फ्रॉम कंप्यूटर ऑल्सो। ओके, सो इफ यू वॉन्ट टू अप्लाई ए 5 माइक्रोलीटर पंप, सो जस्ट गिव कमांड, यू हैव टू अप्लाई, जैसे आपका होता है यहाँ पे दिखेगा नहीं आपको। सो फॉर एग्जाम्पल दिस इज योर टीएलसी प्लेट, ये इतना सारा बड़ा प्लेट है आपका टीएलसी। सो इफ यू वॉन्ट टू अप्लाई ए 4 स्पॉट ऑफ 5 माइक्रोलीटर, जैसे ये एक स्पॉट आपने किया सैंपल का, ये स्टैंडर्ड का 5 माइक्रोलीटर का, यहाँ पे सैंपल का 5 माइक्रोलीटर का, और एक सैंपल का 5 माइक्रोलीटर का, और एक सैंपल का 5 माइक्रोलीटर का, और एक कितने भी कर सकते हो आप जितना स्पेस है। और ये जब आप ये हो गए एप्लीकेटर, सो वॉट एवर अमाउंट ऑफ स्पॉट यू कैन अप्लाई, 3 माइक्रोलीटर, 2 माइक्रोलीटर, 5 माइक्रोलीटर, इवन पिकोग्राम में सैंपल अप्लाई कर सकते हो इन द टीएलसी प्लेट, ये टीएलसी प्लेट से। आफ्टर दैट यू हैव टू, ओके आफ्टर दैट यू हैव टू प्लेस दिस प्लेट इन द डेवलपिंग चैम्बर। सो डेवलपिंग चैम्बर इज लाइक दिस, सॉल्वेंट लगा, सॉल्वेंट सिस्टम लगा दो इसमें, और इसमें ये प्लेट रख यहाँ पे। सो दिस सॉल्वेंट विल, नाउ इन दिस यू कैन यूज वैक्यूम ऑल्सो, जितना तक होना है, जितना तक डेवलपमेंट करना है उतना कर सकते हो, यू कैन कंट्रोल। सो क्रोमेटोग्राफिक डेवलपमेंट, ओके आफ्टर दैट डिटेक्शन। सो आफ्टर दैट डिटेक्शन वट एवर स्पॉट्स आर देयर, यू कैन डिटेक्ट दैट स्पॉट बाई यूजिंग यूवी विजिबल डिटेक्शन, बाई यूजिंग यूवी विजिबल डिटेक्शन, दैट इज नोन एज डेंसिटोग्राम। डेंसिटोग्राम जैसे मैंने यहाँ पे अप्लाई किया, रन होके फिर वो प्लेट ऐसे दिखेंगे ये ऐसे। नाउ यू कैन इंटीग्रेट दिस एरिया ऑफ स्पॉट और बैंड, ये जो हर एक का एरिया है, ये एरिया मिल जाएगा आपको, हर एक का डेंसिटी जो है, डेंसिटी इज कन्वर्टेड टू डेंसिटी, मतलब कलर डेंसिटी इज कन्वर्टेड टू एरिया। सो एरिया में डेवलप हो जाएगा बाद में, उसका पूरा मतलब पूरा आपको ऑटोमेटेड पीसी में आ जाएगा, कितना सैंपल का एरिया कितना है, टेस्ट का एरिया कितना है। सो यू कैन इंटीग्रेट दैट, सो दिस इज द डिफरेंट पार्ट। तो ये सब इंस्ट्रूमेंट एक ही होता है, एचपीटीएलसी का इंस्ट्रूमेंट में मेजर 3 पार्ट्स होते हैं, मतलब ये पार्ट आपको अलग दिखेगा, एप्लीकेटर डेवलपमेंट चैम्बर आपको थोड़ा सा अलग दिखेगा। सो यू कैन नॉट से इट इज अ फुल्ली ऑटोमेटेड, इट इज अ सेमी ऑटोमेटेड टेक्निक। ये क्या है, सेमी ऑटोमेटेड टेक्निक होता है, क्योंकि इसमें क्या है कि सैंपल आपको पूरा इसमें लगाना पड़ेगा, उसके बाद में टीएलसी प्लेट यहाँ पे लगाना पड़ेगा, अमाउंट वो कमांड देने पड़ेगा, कितना स्पॉट लगाना है, कितना माइक्रोलाइट का लगाना है। सो इट इज लिटिल बट ऑटोमेटिक ऑल्सो एंड मैनुअल ऑल्सो, सो सेमी ऑटोमेटिक, यू कैन से सेमी ऑटोमेटिक, नॉट अ फुल्ली ऑटोमेटिक। बाद में आपको डिटेक्शन करना है लाइक दैट। सो एचपी टीएलसी, नाउ नेक्स्ट मेथड इज नथिंग बट द एचपीएलसी, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। तो एचपीटीएलसी क्या है, इट इज अ काइंड ऑफ थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। एचपीटीएलसी क्या है, थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। अभी एचपीएलसी देखेंगे अपन, सो व्हाट इज एचपीएलसी, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। सो इट इज अ टाइप ऑफ कॉलम क्रोमेटोग्राफी, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। एलसी मीन्स व्हाट, लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। अगेन एचपी, एचपी मीन्स हाई, एच फॉर हाई, पी फॉर प्रेशर, पी फॉर परफॉर्मेंस, पी फॉर प्राइस। सो इट इज कॉल्ड एज हाई प्रेशर क्रोमेटोग्राफी, हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, और हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, और हाई प्राइस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। सो हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, हाई प्राइस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, इसका प्राइस इंस्ट्रूमेंट का बहुत ज्यादा होता है, सो हाई प्राइस। सो इट इज अ टाइप ऑफ कॉलम क्रोमेटोग्राफी इन विच प्रेशर इज अप्लाइड टू द कॉलम, फोर्सिंग द मोबाइल फेज टू मच हायर रेट्स एज कम्पेयर टू कन्वेंशनल कॉलम। कन्वेंशनल कॉलम क्रोमेटोग्राफी में क्या होता है कि आपका एक कॉलम रहता है ऐसा पूरा कॉलम, ऊपर आप क्या करते हो इसमें फनेल लगा देते हो, आप यहाँ पे फनेल लगा देते हो, ये फनेल में क्या करते हो आप मोबाइल बेस डालते रहते हो। तो ये कॉलम में क्या है कि आपका एक कॉलम है, और या एक कॉलम पूरा आपने एडसॉर्बेंट से पैक कर लिया, नीचे आपने ग्लास वूल कॉटन वगैरह लगा दिया, और यहाँ पे क्या होगा आपका जो आपका ब्यूरेट होता है, मान लीजिए ये ब्यूरेट है, ब्यूरेट में आपने सिलिका जेल का कोट किया, सैंपल अप्लाई किया, बाद में यहाँ से मोबाइल फेज रन होने दिया, तो यहाँ पे आपका डिफरेंट डिफरेंट बैंड्स आएगा, यहाँ पे एक बैंड, यहाँ पे एक सब बैंड आएगा, यू कैन कलेक्ट दैट। सो व्हाट एवर मोमेंट ऑफ दिस मोबाइल फेज इज देयर, सो मोबाइल फेज का मोमेंट जो हो रहा है थ्रू आउट द कॉलम, दैट इज बेस्ड अपॉन द ग्रेविटी। सो मोबाइल फेज इन द कॉलम क्रोमेटोग्राफी इज मूविंग विद द हेल्प ऑफ ग्रेविटी,
ओके नाउ ये आपको रिप्लेस करना है. नाउ व्हाट यू आर डूइंग, यू आर यूजिंग प्रेशर ओवर हियर, प्रेशर यूज कर रहे हो आप. एंड ये कॉलम का लेंथ भी कम हो चुका है, कॉलम का साइज भी कम हो चुका है, कॉलम के अंदर पैक जो है एडसॉर्बेंट उसका भी क्वालिटी चेंज हो गया है. व्हाट एवर मोबाइल फेज यू आर यूजिंग द सॉल्वेंट ऑल्सो शुड बी हाई प्योरिटी. ओके सो इट इज अ काइंड ऑफ कॉलम क्रोमेटोग्राफी. व्हाट एवर एच पी एल सी इज देयर, इट इज नथिंग बट अ कॉलम क्रोमेटोग्राफी. बट ओनली डिफरेंस इज देयर, इट इज अ फुल्ली ऑटोमेटिक ऑटोमेटेड टेक्निक. सो हियर वी आर फोर्सिंग द मोबाइल फेज, वी आर फोर्सिंग द मोबाइल फेज थ्रू कॉलम एट अ मच हायर रेट. ओके एट अ मच हायर रेट एज कम्पेयर टू कन्वेंशनल कॉलम क्रोमेटोग्राफी. ओके नोन एज अ हाई प्रेशर क्रोमेटोग्राफी, हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी और हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी. परफॉर्मेंस बिकॉज इज डन इन अ वेरी शॉर्ट पीरियड, इम्प्रूव्ड परफॉर्मेंस, सेपरेशन ज्यादा हो जाएगा, यू कैन इंटीग्रेट दैट, यू कैन, इट कैन बी यूज क्वालिटेटिवली क्वांटिटेटिवली. सो हाई प्रेशर, हाई प्राइस, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी. मोबाइल फेज इज फोर्स्ड बाय यूजिंग प्रेशर. सो नॉर्मली प्रेशर इज यूज्ड इन अ रेंज ऑफ 30 to 200 atm एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ऑल्सो नोन एज हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी और हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी और हाई प्राइस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी. नाउ इंस्ट्रूमेंट कंसिस्ट ऑफ फॉलोइंग पार्ट्स. एचपीएलसी का इंस्ट्रूमेंट में ये पार्ट्स रहेंगे. फर्स्ट सॉल्वेंट रिजर्वायर, फर्स्ट क्या रहेगा, सॉल्वेंट रिजर्वायर. रिमेंबर वन थिंग हियर, सो सॉल्वेंट, व्हाट एवर सॉल्वेंट यूज्ड फॉर एचपीएलसी एनालिसिस, सो दिस शुड बी एचपीएलसी ग्रेड. सॉल्वेंट शुड बी एचपीएलसी ग्रेड, एचपीएलसी ग्रेड सॉल्वेंट लगता है इसको. एचपीएलसी, एचपीएलसी ग्रेड मतलब क्या, व्हाट एवर सॉल्वेंट यू आर यूजिंग इन योर लैब दैट इज नोन एज अ लैब ग्रेड और रिएक्शन ग्रेड. जो सॉल्वेंट आप लेबोरेटरी में यूज करते हो आपका रिएक्शन के लिए, वो सॉल्वेंट क्या होता है, लैब ग्रेड होता है या फिर उसको बोलते हैं सॉल्वेंट ग्रेड, ठीक है, और रिएक्शन ग्रेड. इसके बाद में आप, उसके बाद में थोड़ा सा ज्यादा प्योर सॉल्वेंट होगा तो वो रहेगा रिएक्शन ग्रेड, कमर्शियली सिंथेसाइज करने के लिए वो रिएक्शन ग्रेड का सॉल्वेंट रहते हैं. लैब ग्रेड रिएक्शन, ओके लैब ग्रेड सॉल्वेंट ग्रेड एंड एचपीएलसी ग्रेड. एचपीएलसी ग्रेड मतलब हाईली प्योर रहता है, एचपीएलसी ग्रेड मतलब क्या, हाईली प्योर सॉल्वेंट, उसमें इम्प्योरिटी होगा ही नहीं. एचपीएलसी ग्रेड मतलब हाईली प्योर. सो व्हाट एवर सॉल्वेंट यू आर यूजिंग इन द एचपीएलसी दैट शुड, ऑल सॉल्वेंट शुड बी एचपीएलसी ग्रेड. इवन वाटर जो यूज करते हैं एचपीएलसी में, वो वाटर भी जैसे आप जैसे 10 rupees का बिस्ली का वाटर लेते हो ना, तो उससे कई गुना प्योर होता है. सो व्हाट एवर वाटर यू आर यूजिंग फॉर एचपीएलसी, सो दैट इज अ प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर एंड दैट इज अ नॉन इंजेस्टेबल, मतलब दैट इज यू कैन नॉट यूज दैट वाटर, आप ड्रिंक नहीं कर सकते वाटर. सो उसमें सिर्फ H2O रहेगा, बाकी कुछ नहीं, वो टेस्टलेस होता है वाटर. हमने टेस्ट भी किया है कंपनी में, क्योंकि होता है ना, आप व्हाट एवर स्टूडेंट्स, आप जो स्टूडेंट हो वो भी, मैं भी स्टूडेंट ही था, मैंने भी टेस्ट किया है वाटर, वो टेस्टलेस होता है. सो व्हाट एवर सॉल्वेंट्स आर देयर फॉर, व्हाट एवर सॉल्वेंट्स यू आर यूजिंग फॉर एचपीएलसी शुड बी एचपीएलसी ग्रेड. वो बहुत कॉस्टली होता है, एक 600 ml वाटर का उसका कॉस्ट कम से कम 400 rupees, 500 rupees होता है. मतलब आपका जो एक बिस्लरी का वाटर होता है 10-12 rupees का, तो एचपीएलसी ग्रेड का वही वाटर विल कॉस्ट यू अराउंड 400 rupees, 500 rupees, तो 400-500 का एक बॉटल आएगा एचपीएलसी ग्रेड का, महंगा रहता है. फॉर अप्रोप्रिएट सॉल्वेंट रिक्वायर्ड फॉर मोबाइल फेज विच इज देन लेटर अलॉटेड टू एंटर इनटू मिक्सिंग चैम्बर सो दैट दे विल बी मिक्स्ड डीगैस्ड एंड मोबाइल फेज विल बी अवेलेबल. ऑल सॉल्वेंट इंक्लूडिंग वाटर शुड बी ऑफ एचपीएलसी ग्रेड दैट इज ऑफ हाई प्योरिटी. जैसे यहाँ पे कैन सी ओवर हियर इन दिस डायग्राम, यहाँ पे क्या रहेंगे, सॉल्वेंट की बॉटल्स रहेंगे, यहाँ पे सॉल्वेंट की बॉटल्स रहेंगे, यहाँ पे 1, 2, 3, 4 बॉटल जो भी है, पिरिडीन, मिथेनॉल, एसिटोनिट्राइल एंड वाटर, ये मोस्टली कॉमन यूज होते हैं. पिरिडीन, मिथेनॉल, एसिटोनिट्राइल, वाटर, इथेनॉल, ये मोस्ट कॉमनली यूज सॉल्वेंट होते हैं. तो इनके 4-5 बॉटल रखें, यहाँ पे पोर्ट भी होता है. यहाँ पे सॉल्वेंट मिक्सिंग भी आपको मैनुअली नहीं करना है. यू आप जैसे प्रिपरेशन करते हो कॉलम के लिए, मोबाइल बेस बनाते हो 3:7 वाटर मिथेनॉल, सो 3 parts ऑफ मिथेनॉल, 7 parts ऑफ वाटर, 30 ml मिथेनॉल, 70 ml वाटर, या फिर 300 ml मिथेनॉल, 700 ml वाटर, ऐसा मिक्सर बनाते हो ना. सो बट इन एचपीएलसी देयर इज नो नीड टू मेक अ मिक्सचर. सो अगर आपका इंस्ट्रूमेंट ऑटोमेटिक है सो देयर इज नो नीड टू. अगर आपका इंस्ट्रूमेंट मैनुअल है वहाँ पे आइसोक्रेटिक ग्रेडियंट, आइसोक्रेटिक है तो आपको मिक्स करना पड़ेगा, ग्रेडियंट है तो देयर इज नो नीड. ओके सो दो टाइप के इंस्ट्रूमेंट आते हैं उसमें, आइसोक्रेटिक ग्रेडियंट. आजकल जो इंस्ट्रूमेंट आते हैं उसमें सब सब रहता है. ऑटोमेटिक मशीन ऑल्सो मिक्स अप द मोबाइल फेजेस.
तो जैसे आपको सिर्फ मोबाइल पेज क्या है रखना है कि वाटर मिथेनॉल, तो वाटर किसमें रखा है, पोर्ट ए में, मिथेनॉल किसमें रखा है, पोर्ट सी में. सो यू हैव टू सिलेक्ट ओनली द कॉन्सेंट्रेशन दैट 70%, 30% पोर्ट सी, मतलब वो ऑटोमेटिकली वाटर एंड मिथेनॉल ही लेगा 70-30 या 70-30. सो दैट इज ऑटोमेटिक, दैट इज अ सैंपल और सॉल्वेंट रिजर्वॉयर सिस्टम. ओके, नाउ आफ्टर दैट, सो देर आर टू काइंड ऑफ सिस्टम ओवर देयर, आइसोक्रेटिक एंड ग्रेडियंट. सो व्हाट डू यू मीन बाय आइसोक्रेटिक, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं. सो यू हैव टू रिमेंबर व्हाट डू यू मीन बाय आइसोक्रेटिक. सो व्हेन अ प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्वेंट रिमेन सेम ड्यूरिंग कंप्लीट एनालिसिस, जैसे मैंने बोला है पूरा एनालिसिस के दौरान आपका अगर प्रोपोर्शन जो है सैंपल सॉल्वेंट का, सो इफ सॉल्वेंट सिस्टम इज रिमेन्स कॉन्स्टेंट, सो लाइक 70% मिथेनॉल 30% वाटर, सो इफ दैट प्रोपोर्शन रिमेन्स कॉन्स्टेंट थ्रू आउट द एनालिसिस, सो दैट सिस्टम इज नोन एज आइसोक्रेटिक. डिपेंडिंग अपॉन द सॉल्वेंट, ये इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर थोड़ा फोकस करो आप. देर आर टू काइंड ऑफ डेवलपमेंट, देर आर टू काइंड ऑफ, ठीक है, सैंपल इंट्रोडक्शन दो तरीके से होता है. फर्स्ट वन इज नोन एज आइसोक्रेटिक इल्यूशन, आइसोक्रेटिक इल्यूशन, और सेकेंड वन इज नोन एज ग्रेडियंट इल्यूशन. सो आइसोक्रेटिक इल्यूशन, ग्रेडियंट इल्यूशन. आइसोक्रेटिक में क्या होता है, सो इन केस ऑफ आइसोक्रेटिक इल्यूशन दैट मीन्स ए प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्वेंट, जैसे आप इफ योर मोबाइल पेज इज वाटर मिथेनॉल, वाटर मिथेनॉल का मोबाइल पेज आपका 70:30, मतलब 70% मिथेनॉल 30% वाटर, तो ये कॉन्स्टेंट रहेगा थ्रू आउट द एनालिसिस. इफ प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्वेंट्स रिमेन कॉन्स्टेंट थ्रू आउट द एनालिसिस नोन एज आइसोक्रेटिक इल्यूशन. इफ प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्वेंट्स रिमेन्स कॉन्स्टेंट नोन एज आइसोक्रेटिक, एंड इफ प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्वेंट चेंजेस ड्यूरिंग द एनालिसिस. जैसे मान लीजिए कि आपका टोटल रन है आपका 20 मिनट्स का, सो आपने जब 20 मिनट्स में आपका एनालिसिस होने वाला है, सैंपल का एक रन आपका 20 मिनट में होने वाला है, सो इफ विद इन दैट रन ऑफ 20 मिनट इफ प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्वेंट इज अ कॉन्स्टेंट नोन एज अ आइसोक्रेटिक इल्यूशन. इन दैट 20 मिनट सपोज योर कंपोजिशन ऑफ सॉल्वेंट चेंजेस, जैसे होता है कि 70-30 मिथेनॉल 70% मिथेनॉल 30% वाटर, तो पहले 2 मिनट तक वो 70% मिथेनॉल 30% वाटर मिक्स होके निकलेगा, और बाद में का फिर से 2 मिनट के लिए जो 70% की जगह वो 50% हो जाएगा मिथेनॉल 50% वाटर, और लास्ट के 2 मिनट में 10% मिथेनॉल 90% वाटर. सो इफ प्रोपोर्शन ऑफ योर मोबाइल पेज इज चेंजिंग ड्यूरिंग द एनालिसिस, सो दैट इज नोन एज ग्रेडियंट इल्यूशन. सो इफ प्रोपोर्शन ऑफ मोबाइल पेज इज कॉन्स्टेंट थ्रू आउट द एनालिसिस दैट इज नोन एज आइसोक्रेटिक इल्यूशन, एंड इफ प्रोपोर्शन ऑफ मोबाइल पेज चेंजेस दैट इज नोन एज ग्रेडियंट इल्यूशन. सो रिमेंबर दीज, देर आर टू टाइप्स ऑफ, दो टाइप का होता है यहाँ पे, आपको याद रखना है ग्रेडियंट इल्यूशन एंड आइसोक्रेटिक इल्यूशन, आइसोक्रेटिक एंड ग्रेडियंट. आइसोक्रेटिक मतलब कॉन्स्टेंट प्रोपोर्शन ऑफ मोबाइल पेज थ्रू आउट द सैंपल एनालिसिस, तो जितना भी एनालिसिस हो रहा है आपका उसमें अगर सैंपल का कंपोजिशन चेंज, सॉरी सॉल्वेंट और मोबाइल पेज का कंपोजिशन चेंज नहीं हो रहा, सो प्रोपोर्शन ऑफ मोबाइल पेज डज नॉट चेंजेस ड्यूरिंग द एनालिसिस, सॉल्वेंट और मोबाइल पेज डज नॉट चेंजेस ड्यूरिंग एनालिसिस नोन एज आइसोक्रेटिक. इफ कंपोजिशन ऑफ मोबाइल पेज चेंजेस ड्यूरिंग द एनालिसिस, मान लीजिए कि आपका जैसे आपका रन है टोटल 10 मिनट का, आपका रन है टोटल 10 मिनट नहीं टोटल 20 मिनट का, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए ये 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट एंड 20 मिनट. सो आपका मोबाइल पेज है वाटर मिथेनॉल कितना है 70:30. सो आपने ये पूरा 20 मिनट तक प्रोपोर्शन उसका सेम ही है वाटर मिथेनॉल का, दैट इज नोन एज आइसोक्रेटिक इल्यूशन. अभी ग्रेडियंट क्या होता है, वाटर मिथेनॉल इनिशियली वाटर कितना है 7%, सो इफ वाटर वाटर एंड मिथेनॉल इज द मोबाइल पेज इनिशियली फॉर अप टू 5 मिनट यू आर यूजिंग 7:3 प्रोपोर्शन, मतलब 5 मिनट तक आपको 70% वाटर लेना है 30% मिथेनॉल मिक्स करके मोबाइल पेज यूज करना है, ठीक है, ऑटोमेटिकली. लेकिन 10 मिनट के बाद में आपको ये प्रोपोर्शन चेंज करना है आफ्टर 10 मिनट. ओके, एक ही एनालिसिस एक ही सैंपल है, उसमें आपको क्या करना है, अभी पहले तो आपने 7:3 यूज किया, अभी 5:5 यूज करना है, यहाँ से लेके 5:5. तो पहले 70% वाटर 30% मिथेनॉल था पहले 5 मिनट तक वो मोबाइल पेज यूज किया आपने, और बाद के जो 15 मिनट है उसमें क्या यूज किया आपने मोबाइल पेज 5% मिथेनॉल 5% वाटर. सो योर कंपोजिशन ऑफ योर मोबाइल पेज इज चेंजिंग, कंपोजिशन ऑफ मोबाइल पेज इज चेंजिंग ड्यूरिंग द एनालिसिस,
known as a gradient illusion. So EPO, composition of mobile phase, remains constant throughout the analysis, known as a isocratic illusion. Remember, question aata hai. Gradient means if the composition of mobile phase changes during the analysis, known as a gradient illusion. Okay. So HPLC ka instrument hota hai. What are the parts? First part is nothing but the solvent reservoir system. HPLC ka parts kya hai? Pehla part hai solvent reservoir system. उसके बाद में होता है पंपिंग सिस्टम और पंप्स, ठीक है. उसके बाद में होता है सैंपल एप्लीकेशन और इंजेक्टर. उसके बाद में होता है ये यहाँ पे एक छोटा सा होता है, ये सैंपल इंजेक्शन पोर्ट होता है. ये होता है एचपीएलसी कॉलम, ठीक है. एचपीएलसी कॉलम जो आपका नॉर्मल कॉलम होता है उससे बहुत काफी छोटा होता है कॉलम, एचपीएलसी कॉलम. उसके बाद में डिटेक्टर, ओके, डिटेक्टर वेस्ट जाएगा और उसके उसमें इंटीग्रेशन रहता है पीसी का. सो यहाँ पे देखो फ्लो कैसे होता है. आप फ्लो आई विल एक्सप्लेन हाउ देयर इज एनालिसिस. ओके, ये क्या है? मोबाइल फेज. ये क्या है? मोबाइल फेज. सॉल्वेंट मतलब मोबाइल फेज. दिस सॉल्वेंट मोबाइल फेज इज कंटीन्यूअसली फोर्स्ड विद अ कांस्टेंट प्रेशर थ्रू आउट द कॉलम. ये कॉलम से बाहर निकलेगा. अभी सिर्फ सैंपल जा रहा है कहां से? कॉलम में. जब सैंपल जा रहा है तो यहाँ पे आपका जो बेस लाइन आएगा, क्या है? यहाँ पे आपका बेस लाइन आएगा. सैंपल ही जा रहा है, उसमें कोई ये नहीं आपका. सो स्ट्रेट लाइन आएगा, इज नोन एज अ बेस लाइन. नाउ व्हाट हैपेंस? वी हैव टू इंजेक्ट द सैंपल. आपका सैंपल आपको कहाँ से इंजेक्ट करना है? यहाँ से. मिक्सचर होगा जो भी. सो ये यू हैव टू इंजेक्ट सैंपल. ये मोबाइल फेज कंटिन्यूस चालू रहेगा. सो इंजेक्ट किया आपने तो सैंपल यहाँ पे जाएगा. सैंपल मिक्सचर है तो एक सेपरेशन होगा, एक थोड़ा ज्यादा टाइम पे यहाँ पे रहेगा, एक जल्दी निकल जाएगा और बाद में ये दूसरा भी निकल जाएगा. सो जो जल्दी निकला है वो आके डिटेक्ट होगा तो उसका पहला पिक आएगा. जो जल्दी निकल गया उसका एक पहला पिक आ जाएगा यहाँ पे, और जो बाद में निकला है उसका पिक यहाँ पे आ जाएगा. और बाद में ये निकल जाएगा कॉलम से, दोनों भी वेस्ट जाएगा वेस्ट में, और बाद में फिर से स्ट्रेट लाइन. अभी ये क्या होगा? आपने मिक्सचर इंजेक्ट किया तो आपका सेपरेट होगा. अब वट एवर एरिया अंडर दिस पिक, सो दैट इज ऑल्सो कैलकुलेटेड. द रिटेंशन टाइम इज ऑल्सो रिकॉर्डेड. The peak area under peak is also recorded. Okay, so retention time, peak broadening, peak height, सब कुछ record होता है इसमें. That's why it is used quantitatively. ये एक normal process हो गया आपका HPLC का. It is a normal flow for HPLC. It is a illustrating diagram. तो normal HPLC में ऐसा होता है, ये जो column है उसके पहले और एक column रहता है उसमें HPLC में, उसको बोलते हैं guard column. इसकी column के पहले एक छोटा सा column रहेगा जो बड़ा वाला रहेगा, बड़े साइज का पोर साइज रहेगा उसका, उसको बोलते हैं गार्ड कॉलम. ओके, गार्ड कॉलम एंड दिस कॉलम इज नोन एज एनालिटिकल कॉलम. लिख लो आप. ओके, इट इज नोन एज एनालिटिकल कॉलम, दिस इज नोन एज गार्ड कॉलम. ये कॉलम के पहले एक कॉलम रहेगा उसको बोलते हैं गार्ड कॉलम, ये रहेगा एनालिटिकल कॉलम. तो HPLC इंस्ट्रूमेंट जो आजकल मिलते हैं वो ऑटोमेटिक है सब ऐसे. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रहेंगे सॉल्वेंट के रिजर्वायर्स, जैसे चार पांच बॉटल रहेगा यहाँ पे, एक बॉटल मिथेनॉल का रहेगा, ठीक है, एक बॉटल मिथेनॉल, एक बॉटल वाटर, एक बॉटल आइसोप्रोनिट्राइल, एक बॉटल जो भी आपका ग्रेडियन हो रहे हैं. सो ये सॉल्वेंट एक वन लाइन पर वन बॉटल, ठीक है, जितना भी चाहिए मोबाइल फेज वो आप यहाँ से लिख करो, यहाँ से ऑटोमेटिकली वो मोबाइल फेज आएगा. तो यहाँ पे रहते हैं पंपिंग सिस्टम, यहाँ पे रहता है पंपिंग सिस्टम, मतलब ये सॉल्वेंट लेके, और यहाँ पे रहता है कॉलम. क्या रहेगा यहाँ पे? कॉलम रहेगा. इज नॉट अ कॉलम चैम्बर. सॉल्वेंट यहाँ से डिजायर्ड सॉल्वेंट सिस्टम लेके पंप वगैरह जो है वो सॉल्वेंट का आप पुश करेंगे कॉलम में, यहाँ से कॉलम में सॉल्वेंट जाएगा. ये देखो यहाँ पे लिखा है सॉल्वेंट मैनेजर. सॉल्वेंट मैनेजर का आप है यहाँ पे, मतलब यहाँ से सॉल्वेंट लेगा, यहाँ पे सॉल्वेंट मैनेज करेगा, मतलब कितना प्रोपोर्शन क्या है, और वहाँ फिर वहाँ पे यहाँ पे सॉल्वेंट फोर्सफुली इंट्रोड्यूस करेंगे. नाउ सैंपल मैनेजर लिखा है यहाँ पे, ये चैम्बर ओपन करके आप यहाँ पे पूरा वॉयल्स रहते हैं, 100 वॉयल्स 200 वॉयल्स, उसमें सैंपल प्रिपेयर करके रखना पड़ता है. यहाँ पे सिलेक्शन करता है, कमांड वगैरह देना पड़ता है. दिस सैंपल विल आल्सो बी इंजेक्टेड इन दिस कॉलम, इट विल बी सेपरेटेड, इट विल बी डी, ओके, सो इट विल बी सेंड टू डिटेक्टर. यहाँ पे डिटेक्ट होगा. डिटेक्टर के बहुत सारे टाइप के होते हैं. सो HPLC में कौन से डिटेक्टर यूज करते हैं मैं बोलता हूँ. यहाँ पे डिटेक्टर सेक्शन होगा. सो HPLC में डिटेक्टर यूज होते हैं UV डिटेक्टर, UV, उसके बाद में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर होता है आपका, यहाँ पे RI, एक होगा UV, एक होगा RI डिटेक्टर, एक हो गया फ्लोरोसेंस डिटेक्टर, और एक हो गया आपका PDA, फोटो डायोड एरे,
ओके, देर आर फोर फाइव टाइप्स ऑफ डिटेक्टर्स यूज्ड इन दिस पीएलसी। सो फर्स्ट होता है आपका यूवी विजिबल डिटेक्टर, दूसरा होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर, तीसरा होता है आपका फ्लोरोसेंस डिटेक्टर, चौथा होता है आपका फोटो डायोड एरे पीडीए डिटेक्टर। सो सबसे सेंसिटिव होता है पीडीए डिटेक्टर। आरआई इंडेक्स, आरआई डिटेक्टर जो होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर, उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आया है। मोस्ट सेंसिटिव डिटेक्टर फॉर टेम्परेचर चेंज, तो उसका आंसर है आरआई डिटेक्टर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर। ओके, सो फर्स्ट वन इज नथिंग बट द फर्स्ट पंपिंग सिस्टम ऑफ एचपीएलसी। सो एचपीएलसी में पंपिंग सिस्टम, सो पंपिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ एचपीएलसी सिस्टम। द कॉलम इज नैरो, कॉलम क्या है छोटा होता है, एंड ड्यू टू व्हिच देयर इज अ हाई डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस टू द फ्लो ऑफ मोबाइल फेस। कॉलम बहुत छोटा होता है, इंटरनल डायमीटर उसका एमएम में होता है। ओके, सो लेंथ होता है 10 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, इंटरनल डायमीटर होता है उसका 0.5 mm। सो इतने छोटे से इंटरनल डायमीटर में से आपको मोबाइल फेस करना है, सो इट विल टेक टाइम, दैट्स व्हाई यू आर यूजिंग प्रेशर। सो पंपिंग सिस्टम शुड बी इनफ, पंपिंग सिस्टम शुड बी एफिशिएंट। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ दिस एचपीएलसी सिस्टम इज अ पंपिंग सिस्टम, बिकॉज कॉलम इज नैरो एंड ड्यू टू विच देर इज अ हाई रेजिस्टेंस टू फ्लो। ओके, दैट्स व्हाई हाई प्रेशर 500 psi इज रिक्वायर्ड टू फोर्स द मोबाइल फेस। मोबाइल फेस आपको फोर्सफुली उसमें से डालना है, तो प्रेशर उसका ज्यादा लगना चाहिए पंपिंग सिस्टम, 500 psi। देर आर टू पंप्स, देर आर टू टाइप्स ऑफ पंप्स यूज्ड फॉर द एचपीएलसी। कॉन्स्टेंट प्रेशर पंप्स आर यूज्ड एंड कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट पंप्स आर यूज्ड। फर्स्ट वन इज अ कॉन्स्टेंट प्रेशर पंप, सो दे प्रोड्यूसेस पल्सलेस फ्लो, पल्सलेस फ्लो, एंड कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट पंप्स दे प्रोड्यूसेस पल्सटाइल फ्लो। वो क्वेश्चन इसके ऊपर आ चुके हैं। सो कॉन्स्टेंट प्रेशर पंप दे आर फॉर पल्सलेस फ्लो, मतलब कंटिन्यूस फ्लो करेगा। जैसे होता है, जैसे मान लीजिए कि आपने क्या किया, आपका दिमाग खराब हो गया, ठीक है, आपको हो गया प्यार किसी से और उसने बोल दिया नहीं, तो आप क्या करते हो, नस काट लेते हो, ठीक है, नस काट ले तो जो ब्लड निकलता है बाहर कैसे निकलता है, कंटिन्यूस नहीं निकलता। सो इफ यू कट योर आर्टरी और वेन, सो वट एवर ब्लड दैट इज कमिंग आउट फ्रॉम योर आर्टरी दैट इज नॉट अ कंटिन्यूस फ्लो। क्या अगर जैसे हार्ट बीट होता है, जैसे हार्ट बीट होता है वैसे फ्लो निकलता है, सो पल्स में निकलता है, सो दैट इज नॉट अ पल्स टाइप फ्लो। कॉन्स्टेंट प्रेशर पंप्स दे प्रोड्यूस पल्सलेस फ्लो, दे प्रोड्यूस कॉन्स्टेंट फ्लो। ओके, नाउ कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट पंप दे प्रोड्यूस पल्सटाइल फ्लो। क्वेश्चन इसके ऊपर आता है कि वन ऑफ द फॉलोइंग पंप यूज्ड इन द एचपीएलसी फॉर पल्सटाइल फ्लो। सो कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट पंप जो होते हैं दैट विल प्रोड्यूस पल्सटाइल फ्लो, कॉन्स्टेंट प्रेशर पंप्स दे विल प्रोड्यूस पल्सलेस फ्लो। याद रखो इसको, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। So these pumps maintains the constant flow rate throughout the column irrespective of changing in the condition of the column. So reciprocating pump is most common form of constant displacement pump used in the HPLC. Iske upar bhi ek bar question aaya hai. Most common constant displacement pump used in the HPLC that is nothing but the reciprocating pump. होता है डिस्प्लेसमेंट पंप होता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है। इट इज अ इफ यू वांट टू रीड मोर ऑन दिस यू कैन रीड फ्रॉम फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फ्लुइड्स। एक चैप्टर होता है आपका ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फ्लुइड्स व्हिच इज नॉट इंपॉर्टेंट फॉर जीपेट, उसमें नहीं इसलिए अपने वो लिया नहीं, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फ्लुइड, ठीक है, चाहे तो बाद में लेंगे अपन, कोई दिक्कत नहीं, मेरे पास ऑलरेडी है उसका मटेरियल। सो उसमें पंपिंग सिस्टम आएगा, वाल्व्स आएगा, सब कुछ आएगा। पंपिंग सिस्टम में आता है टू टाइप्स ऑफ पंप, रेसिप्रोकेटिंग पंप एंड डिस्प्लेसमेंट टाइप ऑफ पंप। यहाँ पे इतना याद रखना है आपको, कॉन्स्टेंट प्रेशर पंप्स दे प्रोड्यूसेस द पल्सलेस फ्लो एंड कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट पंप प्रोड्यूसेस पल्सटाइल फ्लो। रेसिप्रोकेटिंग पंप इज अ कॉमन फॉर्म ऑफ कॉन्स्टेंट डिस्प्लेसमेंट पंप यूज्ड इन द एचपीएलसी। सेकंड पार्ट होता है आपका सैंपल इंजेक्शन सिस्टम। जो पहले पुराने एचपीएलसी इंस्ट्रूमेंट आते थे जैसे जास्को के वगैरह वगैरह, उसमें तो मैनुअल सिरिंज उसमें यूज करते सैंपल इंट्रोडक्शन के लिए, जो पुराने वाले इंस्ट्रूमेंट थे एचपीएलसी, दोनों पे भी वर्क किया है मुझे मालूम। सो उसमें एक इंजेक्शन रहता था, उससे सैंपल इंट्रोड्यूस करना पड़ता था। नाउ अडेज ऑटोमेटिक सैम्पलिंग, ऑटो सैम्पलर्स आर देयर, ऑटो सैम्पलिंग और ऑटो सैम्पलर इंस्ट्रूमेंट्स आर देयर। सो इज यूज टू इंजेक्ट द डिजायर्ड अमाउंट ऑफ सैम्पल, 10 microliter, 15 microliter जितने। नाउ अडेज ऑटो सैम्पलर्स आर यूज्ड। आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्या है
सिर्फ स्टार्टर का सैंपल बनाना है, टेस्ट का सैंपल बनाना है, वायरलेस में भरना है और वो उसमें रख देना है इंस्ट्रूमेंट में। वो सैंपल इंजेक्टर आएगा भी कमांड देने के बाद में, बॉटल के अंदर निडल डालेगा भी, जितना अमाउंट लेना है उतना लेगा भी, सैंपल इंजेक्ट करेगा भी कॉलम में, सब कुछ ऑटोमेटिक होता है। ये पहले जमाने में था जब मैन्युअल इंस्ट्रूमेंट वॉज देयर, लाइक एचपीएलसी बाय जेस्को, जेस्को का एचपीएलसी उसमें इंजेक्ट करना पड़ता है। और जो ऑटो सैंपल है जैसे आपका वाटर्स का हो गया, एजिलर्स का हो गया, या फिर सिमार्जो का हो गया, सो ऑल दिस आर द ऑटो सैंपल। नाउ कॉलम, कॉलम कैसा रहेगा, विच इज मेड अप ऑफ स्टेनलेस स्टील। कॉलम कौन सा है, स्टेनलेस स्टील से बना है कॉलम, 20-50 सेंटीमीटर लॉन्ग, इससे भी कम होता है आजकल, 5-10 सेंटीमीटर लॉन्ग, 5-25 मैक्सिमम होता है, 1-4 mm इन द इंटरनल डायमीटर। पोरस प्लग्स ऑफ स्टेनलेस स्टील और टेफ्लॉन आर यूज्ड एट द एंड ऑफ कॉलम। तो कॉलम रहेगा ऐसा आपका, एंड में क्या रहेगा, टेफ्लॉन प्लग्स और पोरस स्टील प्लग, ये स्टील से बना होगा पूरा, उसके अंदर एडसोर्बेंट लगाए, सिलिका जेल जी, ऑक्टाइड एसिल C18 कॉलम, डायल कॉलम, फिनॉल कॉलम वगैरह अंदर एडसोर्बेंट रहेगा। डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ पैकिंग आर अवेलेबल बेस्ड ऑन द रिजिड सॉलिड स्ट्रक्चर, लाइक माइक्रोपोरस सपोर्ट, पेलिकुलर सपोर्ट, बॉन्डेड पेजेस एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बाद में फॉलोइंग दूसरा टेबल है इसका, टेबल थर्ड आता है आपका पार्ट डिटेक्टर एंड रिकॉर्डिंग सिस्टम। मोस्ट कॉमनली यूज्ड डिटेक्टर इन द एचपीएलसी इज यूवी डिटेक्टर। आजकल यूवी डिटेक्टर यूज कम हो रहा है, पीडीए ज्यादा यूज करते हैं, पीडीए फोटो डायोड एरे, पीडीए मतलब फोटो डायोड एरे। पीडीए डिटेक्टर्स दे आर मोस्ट कॉमनली यूज नाउअडेज। पहले पहले क्या थे, पहले यूवी विजिबल डिटेक्टर्स देवर कॉमनली यूज, नाउअडेज पीडीए डिटेक्टर्स आर कॉमनली यूज। और बाकी डिटेक्टर कौन से है, जैसे यूवी हो गया आपका, पीडीए हो गया, देन फ्लोरीमीटर इज हो गया, फ्लोरीमीटर इज देयर, देन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर, यहाँ पे लिखा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मोस्ट सेंसिटिव टू चेंज इन द टेम्परेचर, एज इज क्वेश्चन आ चुका है। फॉलोइंग डिटेक्टर यूज इन द एचपीएलसी इज मोस्ट सेंसिटिव टू टेम्परेचर चेंज, कौन सा होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर। बिकॉज क्यों होता है वो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज द फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, जिससे टेम्परेचर चेंज होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होगा, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज द मोस्ट सेंसिटिव टू टेम्परेचर चेंज। तो इसलिए कॉलम जो होता है, कॉलम में कॉलम ओवन होता है, कॉलम ओवन, तो उसका टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए, कॉलम का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए कॉलम ओवन होता है हर एक सिस्टम में। आजकल जो इंस्ट्रूमेंट ऑटो सैंपल है तो उसमें ऑटोमेटिक होता है टेम्परेचर भी सेट करना पड़ता है, पहले जमाने में कॉलम ओवन यूज करना पड़ता। इलेक्ट्रोकेमिकल डिटेक्टर्स आर देयर, फोटो डायोड एरे डिटेक्टर्स आर देयर, पीडीए यूवी विजिबल डिटेक्टर, पीडीए डिटेक्टर, फ्लोरीमीटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिटेक्टर, ओके, इलेक्ट्रोकेमिकल डिटेक्टर, दीज आर द डिफरेंट काइंड ऑफ डिटेक्टर्स यूज्ड इन द एचपीएलसी। देखो सेलेक्टेड एडसॉर्बेंट फॉर सॉलिड फेज, लिक्विड एक्सट्रैक्ट ऑफ सॉलिड फेज, जो भी पहले तो आता है सिलिका, contains low to moderate polarity species from the organic matrices used for fat soluble vitamins and steroids. So, silica gel bonded column किस में use करेंगे? Silica gel adsorbent जिसमें silica gel रहेगा, ऐसे column use करना है आपको for fat soluble vitamins, lipid soluble vitamins and steroids. Silica columns so, retains low to moderate पोलरिटी स्पेसिस, मतलब जो जिसका पोलर नेचर होगा वो ज़्यादा टाइम उसमें कम कॉलम में रहेगा, इट विल स्पेंड मोर टाइम इन द कॉलम इफ योर कंपाउंड इज पोलर। नाउ एल्यूमिना इज देयर, एल्यूमिना सो रिटेन्स हाइड्रोफिलिक स्पेसिस फ्रॉम ऑर्गेनिक मैट्रिसेस, तो ये हाइड्रोफिलिक स्पेसिस ज़्यादा रिटेन करेगा। ओके नेक्स्ट होता है आपका साइनोप्रोपाइल कॉलम और साइनो कॉलम रिटेन्स वाइड वराइटी ऑफ species from aqueous and organic matrices used for the pesticides, hydrophobic peptides. Diol column होता है एक, retains wide variety of aqueous and organic matrices used for the proteins, peptides and fungicides. Octadecyl column C18, most commonly used column in the PLC. Octadecyl silane C18, octadecyl. Octa मतलब 8, decyl मतलब 10. मतलब 8 डेसिल मतलब 10 C18 10 प्लस 8 कितना होगा 18,
So it is a most commonly used column in the HPLC. So retains the hydrophobic species from aqueous matrices. So it is used for the most of the drug. देखो यहाँ पे caffeine, sedative hypnotics, protamine, hydrocarbons, carbohydrate, pesticides. सबके लिए C18 column, C8, C18 column use करो. Octadecyl. So what is C18? C18 क्या होता है? यहाँ पे carbon का length होता है. So 18 carbon. Octadecyl, silane. Octadecyl silane. तो C18, यहाँ पे C18. तो इसमें सिर्फ कार्बन कितने हैं? 8 कार्बन है. इसको बोलते हैं ऑक्टाइल कॉलम. इसको क्या बोलते हैं? ऑक्टाइल कॉलम. तो C18, C8, C18, C5, like C20 कॉलम, like that. So number of carbons length in the silica. C18 कॉलम, it is mostly used for the drugs. जो भी आपके ड्रग्स कैनलेस होता है वो सब C18, C18 कॉलम होता है. या फिर आपको किसी के लिए साइनो कॉलम भी लगता है, साइनो प्रोपाइल कॉलम. इसके लिए डायल कॉलम भी लगता है. ये चार ज्यादा यूज होते हैं. उसमें से भी ये तो दो जो है ये मोस्टली यूज होते हैं, स्टायरीन एंड डाई विनाइल बेंजीन कॉलम. सो ऑल्सो इट इज यूज फॉर द पॉली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स. ये कॉलम हो गए आपकी डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉलम. मोबाइल फेज क्या रहेंगे उसमें, प्रॉपर्टीज ऑफ मोबाइल फेज. सो इसमें मोबाइल फेज क्या रहेगा, डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ सब्सटेंस टू बी सेपरेटेड. तो अगेन साइक्लोहेक्सेन क्या है, लीस्ट पोलर है. वाटर क्या है, मोस्ट पोलर सॉल्वेंट है. वाटर बीच में ये, तो पोलैरिटी इंडेक्स भी दिखाया है आपने. साइक्लोहेक्सेन का क्या है, 0.04. इन हेक्सेन का पोलैरिटी वो वाटर कितना है. यूवी कट ऑफ, सॉल्वेंट कट ऑफ कितना है, क्योंकि यूवी डिटेक्टर अगर आप यूज कर रहे हो तो उसमें. सो साइक्लोहेक्सेन का आता है 210. इन हेक्सेन का भी 265 CCl4 कार्बन टेट्राक्लोराइड. आइसोप्रोपाइल ईथर का आता है 220 नैनोमीटर. लाइक दैट एसिटोनिटाइल का आता है 190, मिथेनॉल का 210. तो सॉल्वेंट कट ऑफ आपको यूवी में भी हो चुका है. यू कैन ऑल्सो रीड फ्रॉम बुक्स, बुक में भी है ये. पोरस मटेरियल यूज फॉर एचपीएलसी. सो एचपीएलसी की कॉलम जो है उनका ट्रेड नेम क्या है, कि कॉलम्स जो है एचपीएलसी के उसमें ट्रेड नेम्स नहीं है. सो फर्स्ट वन इज अ पोरोसिल. तो इसमें सिलिका रहेगा ये 37 to 75 माइक्रोन का सिलिका का पार्टिकल्स रहेगा, स्फेरिकल. ओके, दैट इज इन अ पोरोसिल कॉलम. ओके, एलसीसी क्या है, लिक्विड क्रोमेटोग्राफी. इसका यूज क्या है, एलसीसी यूज में, एलसीसी मतलब लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, एलएसए मतलब लिक्विड सॉलिड एडसॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी, एंड एलएसपी मतलब लिक्विड सॉलिड पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी. तो पोरोसिल किसके लिए यूज करते हैं, लिक्विड सॉलिड पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी के लिए. ठीक है, सॉरी, इट इज यूज्ड फॉर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी एंड लिक्विड सॉलिड एडसॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी, नॉट यूज्ड फॉर लिक्विड सॉलिड. विलिक्रोसॉफ सिलिकॉन ऐसा नाम का एक कॉलम है. सो इसमें क्या होता है, 5 10 20 30 माइक्रोन का सिलिका, इरेगुलर सिलिका पार्टिकल्स होता है. सो इट इज आल्सो यूज्ड फॉर दिस टू. ये यूज है उसका, इसमें यूज करेंगे इसके ईयर आया अक्रॉस ईयर, बट इट इज यूज्ड, इज नॉट यूज्ड. ठीक है, तो जोब्रेक्स कॉलम, जोब्रेक्स में 5 माइक्रोन का स्फेरिकल का सिलिका रहेगा. दैट इज यूज्ड फॉर द लिक्विड सॉलिड पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी, बाकी सब एडसॉर्प्शन के लिए यूज करेंगे. माइक्रोपैक सिलिका, उसमें 5 to 10 माइक्रोलीटर माइक्रोन का इरेगुलर सिलिका जेल रहेगा. माइक्रोसॉफ्ट एलॉक्स, इसमें 5 10 20 माइक्रोलीटर का एल्यूमिना रहेगा. तो याद रखो एल्यूमिनियम कॉलम कौन सा है, लिक्रोसॉर्ट. सिलिका कॉलम कौन सा है, प्रोटो सिलिका कॉलम कौन सा है, पोरोसिल, लिक्रोसॉर्ट, जोप्रैक्स, माइक्रोपैक वगैरह. कभी कभी ट्रेड नहीं एक बार पूछेगा आपको, मोस्ट ऑफ टाइम तो नहीं पूछता है. सिलिका के कौन से कॉलम है, ये पोरोसिल, लिक्रोसॉर्ट, जोप्रैक्स, माइक्रोपैक वगैरह. ठीक है, देन एल्यूमिना का कौन सा कॉलम है, लिक्रोसॉर्ट. ट्रेड नेम है ये, क्या है, ट्रेड नेम, कंपनी जो बनाती है उनका नाम. केमिकली बॉन्डेड सिलिका मतलब यहाँ पे कार्बन वगैरह रहेगा. सो माइक्रोपैक NH2 मतलब अमाइनो कॉलम, ठीक है, अल्कलामाइन बॉन्डेड सिलिका, 10 माइक्रोन का पार्टिकल रहेगा. माइक्रोपैक NH2 मतलब इट इज अमाइनो कॉलम. टूर पैक कार्बोवैक्स 400, तो कार्बोवैक्स बॉन्डेड सिलिका रहेगा. माइक्रोपैक ऑक्टाडेसिल सिलेन बॉन्डेड SPODS, ये कॉलम भी यूज करते हैं आजकल बहुत. ठीक है, इसमें रहेगा सिलिका
5 micron. Bond up C18. So octadecyl silane chemically bonded. Porosil, bonded porosil silica. So it is used for liquid-liquid chromatography. Liquid, it is not used for, mostly used for this, partition chromatography. It is not used for adsorption in liquid-liquid. ये जो है ये सब लिक्विड लिक्विड ये जो है ये सब किस लिए यूज करते हैं लिक्विड लिक्विड क्रोमेटोग्राफी एंड लिक्विड एडसॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी ये पार्टीशन के लिए यूज नहीं करते अगेन सेम थिंग इसे जिप्रैक से उसमें इनएक्टिव सिलिका रहेगा जी इनएक्टिव एक्टिव सिलिका रहेगा केरोसिल पेरिसॉप में एक्टिव एल्यूमिना रहेगा पेलोरोमा कॉलम में जाय ज़ाइपेक में पॉलीमर कोटेड रहेगा साइनो सिलिकॉन कोटेड ज़ाइपेक्स पाम रहेगा पॉलीअमाइड कोटेड कॉलम के ये है